Hello IP students, today our topic is Python programming and this is Python programming part 5 and in this lecture we are going to discuss about operators. So we have already discussed about arithmetic operator, assignment operator and comparison operator. In this lecture we are going to discuss about logical operator, identity operator, bitwise operator and membership operators. So first of all, what is operator? What are called Python operators? Python operators are the symbols that are used to perform mathematical or logical manipulations, and there are basically 7 types of Python operators. These are arithmetic operators, assignment operator, comparison operator, also called as relational operator, logical operators, identity operators, bitwise operators and membership operator. So let us take them one by one. First of all, logical operators. There are 3 logical operators: AND operator, OR operator and NOT operators. So we can also say that logical AND, logical OR and logical NOT. And what is the there is a description about OR, logical OR operator. If any of the 2 operands are non-zero, then the condition is true. If both the operands are true, then the condition is true. And it for NOT, it is used to reverse the logical state of its operand. So this is the description of logical operators. Logical operator ke baare mein last lecture mein abhi kuch important discussion hua tha aur maine wahan bataya tha ki AND, OR or NOT aapke logical operators hote hain basically. To AND mein jab tak sabhi conditions true nahi hongi, answer true nahi hoga. If at least one condition is false, कंडीशन भी अगर फॉल्स होती है आपकी तो आंसर फॉल्स ही होगा. एटलीस्ट एक भी अगर फॉल हो गई आपकी, और एक से ज़्यादा हैं तो भी फॉल्स होगा, लेकिन अगर एक भी आपकी फॉल्स है तो आपका फिर आंसर फॉल्स ही आएगा आपका. और मैं ऐसा नहीं है, और मैं अगर एक कंडीशन भी ट्रू है, एटलीस्ट वन कंडीशन इज़ ट्रू, देन आंसर इज़ ट्रू, अदरवाइज आंसर इज़ फॉल्स. एंड नॉट जस्ट नेगेट करता है लॉजिकल स्टेटमेंट को, ट्रू को फॉल्स और फॉल्स को ट्रू करेगा आपका. तो इसको थोड़ा प्रोग्राम के थ्रू समझते हैं कि किस तरीके से एंड ऑपरेटर, और ऑपरेटर एंड नॉट ऑपरेटर वर्क करते हैं. तो सबसे पहले ये कंपेरिजन है एंड ऑपरेटर और ऑपरेटर के बीच में. तो ये आप सभी जानते होंगे. फर्स्ट ऑफ ऑल, ए इज इक्वल टू 5 मीन्स दैट 5 इज असाइन टू ए. दैन B is equal to 6, that it means that B is assigned to 6, 6 is assigned to B, and after that there is a condition, and condition is presented by if statement. ये आपको पता होगा, if statement में condition दी जाती है. condition अगर true होगी तो indentation के बाद जो statement होगा वो execute होगा, और अगर false होगी तो else के बाद जो statement होगा वो true होगा. condition क्या है? A is greater than 0 and A is less than B. So there are 2 conditions and both these 2 conditions are separated by AND operator. तो ये किससे separate किया है हमने? AND operator से. तो क्या होगा इससे? तो पहले तो condition का पता चले कि condition true है या false है. A is greater than 0, A is, A की value 5 है यहाँ पर, A is 5, 5 is greater than 0. You can say that yes, of course, 5 is greater than 0, true है. And A is less than B, A is 5 and B is 6, 5 is less than 6, yes, it is also true. So both conditions are true, first one is true and second one is true. दोनों condition true है, और दोनों को किससे separate किया है हमने? AND से separate किया है. तो condition में अगर हम देखें तो हमने अभी बताया था AND में, if all conditions are true, then the answer only then the answer will be true. तभी answer true होगा जब तक सभी condition true नहीं है. अगर एक भी false है तो answer false होगा. अब यहाँ पर 2 conditions हैं, और 2 conditions दोनों condition में ही हम देखते हैं कि दोनों condition ही true हैं, तो फिर answer true होना चाहिए. So print APS,
That is indentation. It means this statement is dependent on if statement. और हम ये भी कह सकते हैं कि ये प्रिंट APS तभी प्रिंट होगा जब ये कंडीशन ट्रू होगी. अगर अगर ये कंडीशन फॉल्स होगी तो वाराणसी प्रिंट होगा. तो देखते हैं, हम जब इसको एग्जीक्यूट करते हैं तो APS प्रिंट होगा. तो APS क्यों प्रिंट होगा? बिकॉज फर्स्ट कंडीशन इज़ ट्रू, सेकेंड कंडीशन इज़ ट्रू, एंड बोथ कंडीशन आर सेपरेटेड बाई एंड बोथ कंडीशन आर ट्रू एंड बोथ आर सेपरेटेड बाई एंड, ऑफ कोर्स द रिजल्ट विल बी ट्रू. एंड है द रिजल्ट इज़ APS, तो APS विल बी प्रिंटेड. तो APS प्रिंट हो गया आपका यहाँ पर. लेकिन इसी को अगर हम अब यहाँ पर एक बात और इम्पॉर्टेंट है कि आपने ये देखा होगा, ये दो कंडीशन है, बोथ आर रिप्रेजेंटेड विद इन अ कर्ली, बोथ आर रिप्रेजेंटेड विद इन अ पैरेंथेसिस साइन, विद इन अ पैरेंथेसिस साइन, और इसके बाद एक पैरेंथेसिस साइन और लगाया गया है इसको एक कंप्लीट कंडीशन बनाने के लिए, क्योंकि बाहर इफ़ है. हम ऑपरेटर की प्रेसिडेंस पढ़ेंगे अभी इसके बाद. तो फिलहाल के लिए आप ये समझ लीजिए कि ये कंडीशन है, ये सेकंड कंडीशन है, और दोनों कंडीशन को कंबाइंड कर दिया गया है पैरेंथेसिस के अंदर. तो इस तरीके से ये प्रोग्राम है आपका. अब इसको देखते हैं हम और के रेस्पेक्ट में. ए इज इक्वल टू 5, ओके. बी इज इक्वल टू 6, ओके. दिस लाइन इज सेम एज फार एज द प्रीवियस क्वेश्चन इज कंसर्न. लाइन नंबर 3 इज ऑलमोस्ट सेम, बट देयर इज अ लिटिल बिट डिफरेंस हियर. वी यूज़ और ऑपरेटर, हमने यहाँ और ऑपरेटर यूज़ किया है, बाकी तो सब पहले की तरह है, कोई डिफरेंस नहीं है. और हमने इसके अंदर क्या देखा? हमने इसके अंदर देखा कि ये प्रिंट APS है. यहाँ प्रिंट क्या किया? यहाँ पर APS किया, else प्रिंट वाराणसी, प्रिंट वाराणसी. तो बाकी प्रोग्राम सभी सेम है, बस ओनली जो डिफरेंस है वो ये है कि यहाँ और का डिफरेंस है. अब हमें और से और की प्रॉपर्टी ये है कि एटलीस्ट एक कंडीशन भी अगर ट्रू होगी तो फिर आपका आंसर ट्रू होगा. देखिए एंड और को आप ऐसे समझ सकते हैं एग्ज़ाम में कि आपके एग्ज़ाम में क्वेश्चन पेपर है, क्वेश्चन पेपर में आपको क्वेश्चन अटैम्प्ट करने हैं और लिखा हुआ अटैम्प्ट क्वेश्चन 1 and 2. इट मीन्स आपको दोनों अटैम्प्ट करने हैं अगर फुल मार्क्स चाहिए तो आपकी. और अगर ये लिखा हुआ है अटैम्प्ट 1 और 2, दोनों में से कोई एक करना है आपको अटैम्प्ट, तो आपको मार्क्स मिल जाएंगे, फुल मार्क्स मिल जाएंगे. लेकिन इसमें हाफ मार्क्स का कोई कॉन्सेप्ट नहीं, मार्क्स या तो मिलेंगे या मार्क्स नहीं मिलेंगे, यही कॉन्सेप्ट है आपका. ये कॉन्सेप्ट नहीं कि एक क्वेश्चन कर लिया तो हाफ मार्क्स. तो ये मैं एक एग्जांपल लेके बता रहा हूँ आपको. तो इसी तरीके से और कंडीशन में इफ़ ओनली वन कंडीशन इज़ ट्रू देन स्टेटमेंट विल बी एग्जीक्यूटेड. तो स्टेटमेंट एग्जीक्यूट हो जाएगा जो भी डिपेंडेंट करेगा स्टेट कंडीशन के, कंडीशन से रिलेट करेगा. यहाँ हम देखते हैं ए इज़ ग्रेटर देन 0, ऑफकोर्स ये ट्रू है, हम जानते हैं, हम चेक कर चुके हैं. 0 ए की वैल्यू 5 है एंड 5 इज़ ऑलमोस्ट 5 इज़ ग्रेटर देन 0, ओके. एंड ए इज़ लेस देन बी, 6 इज़ 5 इज़ लेस देन बी, 5 इज़ लेस देन 6, ये भी ट्रू है. तो रिजल्ट दोनों कंडीशन ट्रू है, और हमें तो कोई एक कंडीशन ट्रू चाहिए थी, एक से ज़्यादा कंडीशन ट्रू है. तो फर्स्ट कंडीशन ही ट्रू है तो सेकंड को चेक करने की रिक्वायरमेंट ही नहीं है, ये भी समझ लीजिए आप. क्योंकि हम कंडीशन ये है कि अगर एंड के और के साथ की अगर एक कंडीशन भी ट्रू है, इफ ओनली एटलीस्ट वन कंडीशन इज ट्रू देन आंसर विल बी ट्रू. तो आंसर ट्रू होगा. फर्स्ट कंडीशन ट्रू है तो सेकंड को चेक करना ही नहीं चाहिए हमको, लेकिन फिर भी हम चेक कर ले रहे हैं, दोनों कंडीशन ट्रू हैं तो आंसर ट्रू होना चाहिए. तो इस केस में भी आउटपुट आपका APS ही प्रिंट होगा. इट मींस एल्स स्टेटमेंट विल नॉट बी एग्जीक्यूटेड एट एनी कॉस्ट. इसमें किसी भी तरीके से एल्स स्टेटमेंट ना तो एंड के केस में ना ही और के केस में एग्जीक्यूट होगा. ये समझ में आया होगा आपको. अब एक और सेकेंड एग्जाम्पल लेके चलते हैं, देखते हैं. This is program number 2, and again there is a comparison between AND and OR operator. 5 is assigned to A, 6 is assigned to B, and there are again two conditions. A is less than 0, A is 5, so the first condition means you have to check 5 less than 0, and this is false statement. Second is A is greater than B, 5, it means 5 is greater than 6, because A is equal to 5 and B is equal to 6. This is again a false statement. These are false here. Both conditions are false here. Now what happens? Kya hoga fir isme? Print APS.
प्रिंट एपीएस स्टेटमेंट तब एग्जीक्यूट होगा जब ये कंडीशन इफ की सेटिस्फाइड करेगी, और अगर सेटिस्फाइड नहीं करेगी तो वाराणसी प्रिंट होगा। अब हमने ये देखा है कि फर्स्ट कंडीशन फॉल्स है, सेकंड कंडीशन फॉल्स है, दोनों को हमने एंड से सेपरेट कर रखा है, और एंड के लिए दोनों कंडीशन का ट्रू होना ज़रूरी है, रिक्वायर्ड है। दो से ज़्यादा भी कंडीशन है तो सभी कंडीशन का रिक्वायर्ड है। हम टू इसीलिए ले रहे हैं क्योंकि एटलीस्ट हमें टू तो लेना ही पड़ेगा, वरना हम थ्री भी ले सकते हैं, फोर भी ले सकते हैं, फाइव भी ले सकते हैं, ये आपके चॉइस के ऊपर है। तो सभी कंडीशन ट्रू होंगे तभी आंसर ट्रू होगा एंड के केसेस में। तो इसमें हमने ये देखा कि दो कुछ कंडीशंस हैं, फर्स्ट और सेकंड, और दोनों कंडीशंस ही फॉल्स हैं, एक भी ट्रू नहीं है, तो आंसर ऑब्वियसली फॉल्स होगा। तो जब ये फॉल्स होगा तो ये कंडीशन सेटिस्फाइड नहीं हुई इफ़ की, और जब इफ़ की कंडीशन सेटिस्फाइड नहीं हुई तो एपीएस प्रिंट नहीं होगा। तो जब एपीएस प्रिंट नहीं हुआ तो एल्स में जो स्टेटमेंट है वो प्रिंट होगा, और एल्स में हमने वाराणसी दे रखा है तो वाराणसी प्रिंट होगा आपका। देखते हैं सेकंड में और में क्या है। ए में और में ऑपरेटर का सेकंड पार्ट है, ए इज इक्वल टू फाइव, बी इज इक्वल टू सिक्स, कंडीशन इज अगेन सेम बट बोथ कंडीशन आर सेपरेटेड बाय और हियर। तो डिफरेंस से प्रोग्राम में इतना है कि इस प्रोग्राम में जो सेकंड साइड में है उसमें ऑपरेटर को चेंज कर दिया जाएगा, कंडीशन को सेम रखा गया है, जिससे हम उसकी फंक्शनैलिटी को समझ सकें और उसके हम बिहेवियर को समझ सकें। तो फर्स्ट कंडीशन भी फॉल्स है, सेकंड कंडीशन भी फॉल्स है, और में एटलीस्ट एक कंडीशन ट्रू होनी चाहिए, पर यहाँ एक भी कंडीशन ट्रू नहीं है, तो क्या होगा? ऑफ कोर्स ये स्टेटमेंट एग्जीक्यूट नहीं होगा। तो जब ये एग्जीक्यूट नहीं होगा तो वाराणसी एग्जीक्यूट होगा। तो आफ्टर द एग्जीक्यूशन ऑफ दैट इज प्रोग्राम वाराणसी विल बी द फाइनल आउटपुट। तो वाराणसी फिर उस केस में आउटपुट होगा आपका। देखिए अब इसमें हमने ये देखा कि अगर बोथ कंडीशन फॉल्स हैं आपकी तो क्या होगा। एंड के केस में अगर बोथ कंडीशन फॉल्स हैं तो आपका एंड के लिए हमें दोनों कंडीशन ट्रू होने पर ही आपका वर्क करता है एंड, और में एटलीस्ट वन कंडीशन का ट्रू होना रिक्वायर्ड है। तो दोनों ही केसेस में ये कंडीशन फेल हो रही है इफ़ के साथ, इसलिए इसमें दोनों में से किसी में भी एपीएस प्रिंट नहीं होगा। नेक्स्ट एक और प्रोग्राम देखते हैं, समझने की कोशिश करते हैं इसे और डिटेल में। प्रोग्राम नंबर थर्ड, अगेन ए इज इक्वल टू फाइव एंड बी इज इक्वल टू सिक्स, बट हियर ए इज ग्रेटर देन जीरो इज फर्स्ट कंडीशन एंड ए इज ग्रेटर देन बी इज सेकंड कंडीशन एंड बोथ कंडीशन आर सेपरेटेड बाय एंड ऑपरेटर। दोनों को एंड ऑपरेटर सेपरेट किया गया है। तो चेक करते हैं, पहले ए मीन्स फाइव, फाइव इज ग्रेटर देन जीरो, ऑफकोर्स फाइव इज ग्रेटर देन जीरो, इट मीन्स इस कंडीशन तो ट्रू है। सेकेंड है ए इज ग्रेटर देन जीरो, ए इज ग्रेटर देन बी की वैल्यू फाइव है, तो क्या फाइव बी से बड़ा है? आपका बी की वैल्यू सिक्स है, नो दिस कंडीशन इज फॉल्स, फाइव इज लेस देन सिक्स। तो फर्स्ट तो ट्रू है, सेकंड आपका फॉल्स है, और एंड के लिए दोनों कंडीशन का ट्रू होना रिक्वायर्ड था, पर वो ऐसा है नहीं। तो जब ऐसा है नहीं तो जो स्टेटमेंट था इफ से डिपेंड जो कर रहा था आपका, वो फिर एग्जीक्यूट नहीं होगा। इस मीन्स आपका एपीएस नहीं प्रिंट होगा बल्कि वाराणसी प्रिंट होगा। इफ़ एल्स में आप ये समझ लीजिए कि दोनों में से कोई एक स्टेटमेंट ही एग्जीक्यूट होता है। आपको अगर इफ़ एल्स का आइडिया नहीं है तो कंडीशनल स्टेटमेंट को बाद में डिटेल में पढ़ाया जाएगा, तो वहाँ आप समझ लीजिए। फिलहाल आप इसको इतना मान के चलिए कि इफ़ के अंदर हम कंडीशन देते हैं और कंडीशन ट्रू होने पर जो से रिलेटेड स्टेटमेंट होता है वो एग्जीक्यूट होता है, और ये हमें कैसे पता चलेगा? रिलेट कर रहा है इंडेंटेशन से। और अगर ऐसा नहीं है, इफ़ की कंडीशन फॉल्स होती है, तो उस केस में एल्स के साथ जो भी स्टेटमेंट होगा वो रन होगा। इसलिए एल्स के साथ कोई कंडीशन नहीं दी जाती, इफ़ के साथ दी जाती, क्योंकि एल्स के स्टेटमेंट का एग्जीक्यूशन होना इस बात पर डिपेंड करता है कि इफ़ के साथ जो हमने कंडीशन दी वो ट्रू है या फॉल्स है। और हम यहाँ ये चेक कर रहे हैं कि एक से ज़्यादा कंडीशन है और वो सेपरेट की गई है एंड से या और से, तो किस तरीके से बिहेव करते हैं आपके। तो इसमें हमने देखा कि इसमें फर्स्ट कंडीशन ट्रू है, सेकेंड कंडीशन आपका फर्स्ट कंडीशन ट्रू है और सेकंड कंडीशन इसमें हमारी फॉल्स है, तो आपका एपीएस प्रिंट नहीं होगा, वाराणसी प्रिंट होगा, दैट्स ओके। अब इसको हम चेक करते हैं और के केस में। तो और के केस में हम देखेंगे ए इज इक्वल टू फाइव, बी इज इक्वल टू सिक्स, फर्स्ट कंडीशन इज ट्रू, सेकंड कंडीशन इज फॉल्स। अब फर्स्ट कंडीशन ही ट्रू है, सेकंड को चेक ही नहीं करना, क्योंकि हमें सिर्फ अगर एक कंडीशन भी ट्रू है तो आंसर इसका मीनिंग एंड और का जो और का जो काम था वो कंप्लीट हो चुका है, क्योंकि उसी सिर्फ एक कंडीशन को ट्रू होना होता है इसमें और में, और यहाँ पर एक कंडीशन ट्रू होगी ऑटोमेटिकली। तो जब फर्स्ट कंडीशन ट्रू है, ए इज ग्रेटर देन जीरो, तो फिर ऑफ कोर्स एपीएस आपका आउटपुट होगा। तो इस केस में आप ये देखेंगे कि आउटपुट डिफर कर जाएगा दोनों का।
क्योंकि इसमें एटलीस्ट एक वैल्यू ट्रू है, फर्स्ट पहली वैल्यू ट्रू है, दूसरी वैल्यू फॉल्स है। और आप ये देखिए, अगर फर्स्ट वैल्यू फॉल्स होती तो फिर सेकंड वैल्यू को हम चेक करते क्या वो ट्रू है, अगर सेकंड ट्रू होती तब भी आंसर APS ही आता। तो ये प्रोग्राम है, इसके बारे में आई थिंक मुझे आपको समझ में आ गया होगा। तो इसको मैं समराइज़ करता हूँ, इसको समराइज आप ऐसे समझ लीजिए कि जब तक दोनों कंडीशन ट्रू होंगी, जब कभी भी एंड में या सभी कंडीशन जब तक ट्रू नहीं होंगी आपकी, तब तक एंड के साथ जो स्टेटमेंट होगा, एंड से जो सेपरेट किया गया है वो ट्रू नहीं होगा। और मैं ऐसा नहीं है, और मैं अगर एक कंडीशन के ट्रू होने पर भी आपका कंप्लीट स्टेटमेंट ट्रू कंसीडर कर लिया जाता है। तो ये था एंड और का डिफरेंस। इसके बाद पढ़ते हैं हम और ऑपरेट नॉट ऑपरेटर। नॉट ऑपरेटर जस्ट नेगेट करता है स्टेटमेंट को। जैसे ये आपका स्टेटमेंट है ए इज़ ग्रेटर देन ज़ीरो, ए इज़ ग्रेटर देन बी, तो हम देखेंगे क्या ए ग्रेटर देन ज़ीरो है। आंसर है यस, ए ग्रेटर देन ज़ीरो है बिकॉज फाइव इज़ ग्रेटर देन ज़ीरो। सेकेंड, ए ग्रेटर देन बी है, नो ए ग्रेटर देन बी नहीं है, लेकिन यहाँ और है तो इट मीन्स ये स्टेटमेंट तो ट्रू होगा ही। तो जब ट्रू होगा तो फिर APS प्रिंट होना चाहिए, लेकिन हमने इस स्टेटमेंट के इस कंडीशन के बाहर एक और कंडीशन दे रखी है, और वो दे रखा है कंडीशन के बाहर हमने लिख रखा है नॉट, जो इस टोटल कंडीशन को नेगेट कर देगा, जैसे इसका रिवर्स कर देगा। तो प्रिंट APS होना चाहिए, पर चूंकि आपने नॉट कर दिया इट मीन्स आपका अब वाराणसी प्रिंट होगा। तो ये जस्ट नेगेट कर देता है स्टेटमेंट को, ट्रू को फॉल्स कर देगा और फॉल्स को ट्रू कर देगा ये आपका। ये थे आपके लॉजिकल ऑपरेटर्स। अब बात करते हैं आइडेंटिटी ऑपरेटर की। देर आर टू ऑपरेटर्स फॉल्स इन द कैटेगरी ऑफ आइडेंटिटी ऑपरेटर, इज और इज नॉट। व्हाट इज द रोल ऑफ इज? द रिजल्ट बिकम्स ट्रू इफ वैल्यू ऑन ईदर साइड ऑफ द ऑपरेटर पॉइंट टू द सेम ऑब्जेक्ट एंड फॉल्स अदरवाइज। एंड इन केस ऑफ इज नॉट, द रिजल्ट बिकम्स फॉल्स इफ द वेरिएबल ऑन ईदर साइड ऑफ द ऑपरेटर पॉइंट टू द सेम ऑब्जेक्ट। तो ये आपका दोनों के बीच में डिफरेंस है, इज़ और इज़ नॉट के बीच में। तो एक प्रोग्राम के थ्रू समझते हैं। अगेन ये प्रोग्राम है, तो ये ऑब्जेक्ट है, यहाँ पर एक वेरिएबल लिया हमने फाइव, दूसरा वेरिएबल लिया सिक्स। तो हमने लिखा इफ़ के अंदर इफ़ ए इज़ बी, क्या ए बी है? वो ऑब्वियसली बोथ आर द टू डिफरेंट वैल्यूज़, तो ये ऐसा तो है नहीं, तो इफ़ स्टेटमेंट एग्जीक्यूट नहीं होगा, एल्स स्टेटमेंट एग्जीक्यूट होगा, तो वाराणसी प्रिंट होगा। और अगर आपने इज़ नॉट लिखा तो ऑफ कोर्स स्टेटमेंट ट्रू हो जाएगा, ए बी के बराबर नहीं है, तो फिर आपका उस केस में APS प्रिंट होगा। तो बेसिकली ये काम क्या करता है, ये आपका ऑब्जेक्ट को चेक करता है, दोनों ऑब्जेक्ट को, कि इसलिए ये लिखा हुआ है द रिजल्ट बिकम्स ट्रू इफ वैल्यू ऑन ईदर साइड ऑफ द ऑपरेटर पॉइंट टू अ सेम ऑब्जेक्ट। अगर सेम ऑब्जेक्ट है तो रिजल्ट ट्रू होगा, पर सेम और नहीं तो फॉल्स प्रिंट होगा। और जैसे इस केस में हुआ है आपका इज एंड इज़ नॉट जस्ट एक दूसरे के अपोजिट है, जस्ट अपोजिट टू ईच अदर। नेक्स्ट इज बिटवाइज ऑपरेटर। एज द नेम सजेस्ट बिटवाइज, इट मीन्स दे वर्क ऑन बिट्स, और बिट मीन्स जीरो और वन। ये जीरो वन पर वर्क करते हैं, बिट की फॉर्म में वर्क करते हैं, मशीन लेवल लैंग्वेज पर वर्क करते हैं। दीज ऑपरेटर आर यूज टू मैनिपुलेट विद बिट्स। ये इंपॉर्टेंट है थ्योरी के पॉइंट ऑफ व्यू से, क्योंकि इसमें प्रोग्राम नहीं बनते हैं, इसलिए थ्योरी थ्योरेटिकल क्वेश्चन में अक्सर बिटवाइज ऑपरेटर पूछ लिए जाते हैं। तो जब कभी बी एग्जाम में आएंगे तो आपको विद एग्जाम्पल ही इसे एक्सप्लेन करना है। दीज ऑपरेटर आर यूज टू मैनिपुलेट विद बिट्स एंड परफॉर्म बिट बाय बिट एंड परफॉर्म्स बिट बाय बिट ऑपरेशन। एंड देर आर सिक्स टाइप्स ऑफ बिट ऑपरेटर्स एंड सपोर्टेड बाई पाइथन, लेकिन यहाँ पर हम फोर डिस्कस करेंगे आपके। और ये हैं आपके एंड ऑपरेटर, और ऑपरेटर, ऑक्सर ऑपरेटर और कॉम्प्लीमेंट ऑपरेटर और नॉट ऑपरेटर। पर यहाँ पर इसको हम एंड नहीं बोलेंगे, इसे बाइनरी एंड बोलेंगे। और ये बाइनरी और ये एक्सर, या इसको और ये आपका बाइनरी वंस कॉम्प्लीमेंट, ये एक्सर ऑपरेटर हो जाएगा। एक्सर लिखा जाता है ई एक्स ओ आर, और एक्स ओ आर से रिप्रेजेंट किया जाता है इसे। तो सबसे पहले फर्स्ट ऑफ ऑल इसके देखते हैं, थ्योरी देखते हैं, उसके बाद प्रोग्राम करते हैं वन बाई वन। बाइनरी एंड, दिस ऑपरेटर कंपेयर टू बिट्स, जनरेट द रिजल्ट इफ ऑफ वन इफ बोथ साइड्स आर
वन, अदरवाइज रिजल्ट जीरो। तो ये बिल्कुल वही वर्क कर रहा है आपका जो आपका एंड ऑपरेटर वर्क कर रहा था, पर ये बिट में फर्क वर्क करेगा। तो एक आसान सा तरीका याद करने का, समझने का, कि जहाँ हम एंड ऑपरेटर में ट्रू की बात कर रहे थे उसको आप वन समझ लीजिए, और जहाँ हम ज़ीरो की बात कर रहे थे उसको आप फॉल्स समझ लीजिए। रेस्ट थिंग आर सेम, बाकी सभी बातें सेम रहेंगी, क्योंकि ये बिट पर वर्क करता है, बाइनरी पर वायरलेस पर वर्क करता है, इसलिए इसे बाइनरी एंड बोलते हैं। सेम बाइनरी और के साथ है, अगर एक वैल्यू आपकी वन है तो रिज़ल्ट वन होगा, अदरवाइज़ ज़ीरो होगा। पर एग्जॉर में ऐसा नहीं है, एग्जॉर में या तो वैल्यू ज़ीरो वन हो या वन ज़ीरो हो तभी आंसर ट्रू होगा। दोनों वैल्यू सेम है, दोनों वैल्यू ज़ीरो ज़ीरो हैं या दोनों वैल्यू वन वन है। यहाँ दो वैल्यू किसे मैं इसलिए बता रहा हूँ आपको कि वैल्यू दो से ज़्यादा भी हो सकती है, दोनों का मतलब है कि सभी वैल्यू सेम है या सभी वैल्यू एक दूसरे से डिफ़र कर रही हैं, तो फिर उस केस में आपका एक्सओआर ऑपरेटर अलग तरीके से उसको, फिर आपको फंक्शनलिटी को समझना पड़ेगा। डेफिनेशन आपको ये है कि वन रिटर्न करेगा ईदर ऑफ़ द बिट्स आर वन, अगर एक बिट भी आपका वन है, वन बिट्स ईदर ऑफ़ द बिट्स आर वन। अगर हम टू की बात करें, सिंपल लगते हैं, सबसे पहले टू के केस की बात करते हैं, ईदर ऑफ़ द बिट्स आर वन एंड गिव्स ज़ीरो इफ़ बोथ बिट्स आर ज़ीरो। अगर दोनों वैल्यू ज़ीरो या दोनों वैल्यू वन है तो आपका ज़ीरो प्रिंट होगा, दोनों में से पहली वैल्यू ज़ीरो है दूसरी वैल्यू वन है, या पहली वैल्यू वन है दूसरी वैल्यू ज़ीरो है, तो फिर आपका वन प्रिंट होगा। और नेक्स्ट है बाइनरी कॉम्प्लीमेंट, ये जस्ट नेगेट कर देता है, ऐसे हम फ्लिपिंग बिट्स भी बोलते हैं, ज़ीरो को वन में कन्वर्ट कर देगा, वन में वन को ज़ीरो में कन्वर्ट कर देगा। तो ज़ीरो है और ये साइन लगाएंगे हम, ये साइन है इसका कॉम्प्लीमेंट का, तो ज़ीरो को वन में कन्वर्ट कर देगा, वन को ज़ीरो में कन्वर्ट कर देगा आपका ये। तो देखते हैं प्रोग्राम के थ्रू समझने की कोशिश करते हैं वन बाई वन। फर्स्ट ऑफ ऑल ये प्रोग्राम है, डिफरेंट प्रिंट स्टेटमेंट दे रखे हैं और हमने प्रिंट स्टेटमेंट में ज़ीरो वन को लिया है और बिट वाइज एंड से ऑपरेट किया है। कंडीशन याद रखनी है, कंडीशन यही थी कि जब तक दोनों कंडीशन ट्रू नहीं होंगे रिजल्ट ट्रू नहीं होगा। और ट्रू का मतलब यहाँ पर किससे है, ट्रू का मतलब यहाँ पर वन से है। इसको ऐसे भी समझ सकते हैं कि अगर दोनों वैल्यू वन है तो आंसर वन आएगा, दोनों वैल्यू ज़ीरो है तो, या दोनों में से कोई एक वैल्यू भी ज़ीरो है तो आंसर ज़ीरो आएगा। तो देखते हैं, ज़ीरो ज़ीरो पर प्रिंट होगा ज़ीरो, ज़ीरो वन पर प्रिंट होगा ज़ीरो, वन ज़ीरो पर प्रिंट होगा ज़ीरो, और वन वन प्रिंट होगा वन, क्योंकि दोनों कंडीशन यहाँ वन आ गई। यहाँ दो के लिए हम लेके चल रहे हैं सिंपल रखने के लिए, कंडीशन दो से ज़्यादा भी होंगी तो वहाँ पर फिर आपकी सभी वैल्यू वन होनी चाहिए एंड के लिए। जैसे अगर हम थ्री के लिए देखें, मान लीजिए फर्स्ट वैल्यू ज़ीरो है, दूसरी वैल्यू ज़ीरो है, थर्ड ज़ीरो है, ठीक है, तो आंसर क्या आएगा इसका, दोनों सबको हम एंड से सेपरेट करें तो क्या आना चाहिए, आंसर ज़ीरो ही आना चाहिए, ठीक है। पर हम टू के लिए लेके चल रहे हैं सिंप्लिसिटी के लिए यहाँ पर, तो कॉन्सेप्ट बिल्कुल क्लियर है। और कॉन्सेप्ट ये कहता है कि अगर दोनों वैल्यू वन है तो आंसर वन आएगा, अदरवाइज ज़ीरो आएगा, इसको ऐसे समझ लीजिए, इसलिए इसे बिट वाइज एंड बोलते हैं। और एंड ऑपरेटर में क्या था, एंड ऑपरेटर में जिसे हम लॉजिकल एंड बोलते थे उसमें ये था कि अगर सभी कंडीशन ट्रू है तो रिजल्ट ट्रू होगा, और अगर एक कंडीशन भी फॉल्स है तो रिजल्ट फॉल्स होगा। तो यहाँ ट्रू का मतलब वन से है और फॉल्स का मतलब ज़ीरो से है, इसको ऐसे समझ सकते हैं। नेक्स्ट देखते हैं, यहाँ हमने सेपरेट किया है और ऑपरेटर से, और की हम कंडीशन जानते हैं, और में अगर आपकी एटलीस्ट वन वैल्यू भी आपकी अगर ट्रू है तो आंसर ट्रू होगा, वन होगा, ट्रू से मतलब वन से है यहाँ पर। देखिए जब कभी हम बिटवाइज ऑपरेटर की बात करते हैं तो इट मींस हम वन की बात कर रहे हैं, देन ज़ीरो ज़ीरो, ज़ीरो और ज़ीरो, ज़ीरो और वन, वन और ज़ीरो, वन और वन। सो ऑब्वियसली अगर इफ़ वन वैल्यू भी इसकी अगर वन है तो आंसर वन होगा, अदरवाइज ज़ीरो होगा। तो इसमें बोथ वैल्यूज़ आर ज़ीरो सो आंसर विल बी ज़ीरो, ज़ीरो एंड वन, सेकेंड वैल्यू इज़ वन सो आंसर विल बी वन, प्रिंट वन ज़ीरो, फर्स्ट वैल्यू इज़ वन सो आंसर विल बी वन, एंड बोथ वैल्यूज़ आर वन सो आंसर विल अगेन वन, सो आंसर हो जाएगा इसका ज़ीरो वन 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 वन। तो बिट वाइज ऑपरेटर बिट्स पर वर्क करते हैं, अगर सभी वैल्यू आपकी वन है तो आंसर वन आएगा, और एक वैल्यू भी कम से कम, या इसको ऐसे याद कर लीजिए, सिंपल है याद करने का, एटलीस्ट वन वैल्यू भी अगर वन है तो आंसर आपका वन आएगा। नेक्स्ट इज बिट वाइज ऑपरेटर एक्सॉर, अब इसको समझना होगा आपका। इसमें हमें सिर्फ ये चेक करना है कि दोनों वैल्यू सेम तो नहीं है, अगर दोनों वैल्यू सेम है और एक्सॉर ऑपरेटर के थ्रू हमें, एक्सॉर ऑपरेटर के थ्रू अगर हमें इसको रिप्रेजेंट किया गया है तो आंसर आपका ज़ीरो आएगा, अदरवाइज वन आएगा। अब फर्स्ट केस में ज़ीरो एक्सॉर ज़ीरो तो आंसर ज़ीरो आएगा, लास्ट केस में वन एक्सॉर वन आंसर ज़ीरो आएगा,
बट इसमें वैल्यू डिफर है एक दूसरे से, एक जीरो है दूसरा वन है, इसमें फर्स्ट वैल्यू वन है सेकंड जीरो है, तो इन दोनों केस में वन आएगा। तो ये था आपका XOR ऑपरेटर। और नॉट ऑपरेटर में जैसे मैंने बताया आपका बिट वाइज कॉम्प्लीमेंट में, तो वो जीरो को वन में और वन को जीरो में कन्वर्ट कर देता है आपका, जस्ट नेगेट कर देता है आपका। तो ये थे सभी ऑपरेटर्स। आई थिंक अब सभी ऑपरेटर्स कंप्लीट हो चुके हैं, बेसिक बेसिक सभी मेन ऑपरेटर्स कंप्लीट हो चुके हैं। कुछ और ऑपरेटर्स भी होते हैं, जैसे कॉमा ऑपरेटर है, आप सब जानते हैं सेपरेट करने के लिए यूज़ किया जाता है ये कॉमा ऑपरेटर्स है। तो जैसे जैसे हम पढ़ेंगे इसको आप समझते रहिएगा, सीखते रहिएगा। तो एक बार मैं समराइज़ कर देता हूँ क्योंकि अब सभी ऑपरेटर्स कंप्लीट हो चुके हैं। अर्थमैटिक ऑपरेटर्स, अर्थमैटिक ऑपरेटर अर्थमैटिक कैलकुलेशन करते हैं, प्लस माइनस मल्टीप्लाई डिवाइड, असाइनमेंट ऑपरेटर वैल्यू को असाइन किया जाता है, जैसे ये लिखा मैंने ए इज इक्वल टू फाइव, दिस मीन्स दैट फाइव इज असाइन टू ए। और इसे प्रीवियस लेक्चर में मैंने ये भी बताया था कि अगर कोई कंडीशन कुछ इस तरीके से है ए इज इक्वल टू ए और कोई भी अर्थमेटिक ऑपरेटर, सपोज मैं प्लस लेके चल रहा हूँ प्लस फाइव, तो इसका मीनिंग हो जाएगा ए प्लस इक्वल टू फाइव, इसको ऐसे भी लिख सकते हैं। थर्ड था आपका लॉजिक कंपैरिजन ऑपरेटर। कंपैरिजन ऑपरेटर को रिलेशनल ऑपरेटर भी बोला जाता है, जो कंपैरिजन करते हैं। कंपैरिजन क्या क्या होगा आपका, लेस देन ग्रेटर देन, लेस देन इक्वल टू ग्रेटर देन इक्वल टू, इसके बाद नॉट इक्वल टू, और नॉट इक्वल टू के बाद, नॉट इक्वल टू के बाद आपका लेस देन इक्वल टू एंड ग्रेटर देन इक्वल टू। ये कंपैरिजन करते हैं, आंसर हमेशा ट्रू फॉल्स में ही रहता है। नेक्स्ट था आपका लॉजिकल ऑपरेटर्स जो आज पढ़ाया था। तो लॉजिकल ऑपरेटर में कौन कौन से ऑपरेटर होते हैं, एंड, सेकेंड है आपका और, एंड थर्ड है आपका नॉट। और में जब तक सभी कंडीशन ट्रू नहीं होंगी तब तक आंसर ट्रू नहीं होगा, और में एटलीस्ट एक कंडीशन ट्रू होगी तो आंसर ट्रू होगा। तो ये था आपका लॉजिकल। लॉजिकल का एक बात था आइडेंटिटी, तो आइडेंटिटी में आता इज़ और इज़ नॉट। इसके बाद था बिटवाइज ऑपरेटर। बिटवाइज में हमने फोर मेन बिटवाइज ऑपरेटर पढ़े, पहला था आपका बिटवाइज एंड, सेकंड था बिटवाइज और सेकंड था बिटवाइज और। तो सेकंड ऑपरेटर था आपका बिटवाइज और, एंड थर्ड था आपका एक्सॉर ऑपरेटर रिप्रेजेंट बाय कैपसाइन, और लास्ट था आपका बिटवाइज कॉम्प्लीमेंट ऑपरेटर। दीज आर द बिटवाइज ऑपरेटर्स। एंड अगेन देयर इज एन ऑपरेटर मेंबरशिप ऑपरेटर। तो व्हाट आर मेंबरशिप ऑपरेटर, बेसिकली देयर आर टू टाइप्स ऑफ ऑपरेटर, इन एंड नॉट इन। सो इन मेंबरशिप ऑपरेटर्स, फर्स्ट इन द रिजल्ट ऑफ दिस ऑपरेटर बिकम्स ट्रू इफ इट फाइंड अ वैल्यू इन ए स्पेसिफाइड सीक्वेंस एंड फॉल्स अदरवाइज, एंड नॉट इन रिजल्ट्स ऑफ द ऑपरेशन बिकम्स ट्रू इफ इट डज नॉट फाइंड अ वैल्यू इन ए स्पेसिफाइड सीक्वेंस एंड फॉल्स अदरवाइज। तो हमें इसमें किसी सीक्वेंस में वैल्यू को सर्च करना होता है। अब यहाँ पर आप ये देखेंगे एक लिस्ट डिक्लेयर की गई। अब लिस्ट क्या है, लिस्ट एक डेटा टाइप है। जब हम डेटा टाइप को अब नेक्स्ट लेक्चर में डिस्कस करेंगे डिटेल में, तो वहाँ हम आपको लिस्ट पढ़ाएंगे। तो लिस्ट कलेक्शन ऑफ डेटा होता है, फिलहाल इतना समझ लीजिए। अब यहाँ पर हमको क्या करना है, आपको यहाँ पर एक लिस्ट डिक्लेयर कर रखी है, उसके अंदर हमने एलिमेंट दे रखे हैं 1 2 3 4 5, और इसके अंदर हमने देखा सर्च करना है हमें को ए इज इक्वल टू वन हमने ऑलरेडी दे रखा है गिवन, बी इज इक्वल टू ए इन। तो सर्च ये करना है कि ए इसका पार्ट है लिस्ट का, ऑफ कोर्स पार्ट है, वन इज़ अ पार्ट ऑफ 1 2 3 4 5, वन इसमें है एलिमेंट प्रेजेंट है। तो जब हम प्रिंट कराएंगे प्रिंट बी, क्योंकि बी को असाइन किया गया है, तो फिर आपका आंसर ट्रू होना चाहिए, तो आंसर ट्रू आएगा। इसी तरीके से नॉट इन जस्ट रिवर्स होता है, तो हम इसके अंदर देखा ए नॉट इन, तो ऑब्वियसली जब यहाँ नॉट आ गया तो आंसर फिर फॉल्स आएगा। तो इनको हम पर्टिकुलर, इनमें हम क्या करते हैं, इनमें हम सिर्फ ये देखते हैं कि एक वैल्यू को
इसको स्पेसिफाइड सीक्वेंस के अंदर सर्च करते हैं, और नॉट इन के अंदर जस्ट इसका रिवर्स होता है, जस्ट रिवर्स होता है, क्योंकि नॉट आ जाएगा ना तो इनका जस्ट रिवर्स हो जाएगा। तो ये मेंबरशिप ऑपरेटर बोले जाते हैं, आपके कंडीशन के साथ बेसिकली यूज़ किए जाते हैं। उम्मीद है आपको ऑपरेटर सब क्लियर हो गए होंगे। और नेक्स्ट लेक्चर में हम डेटा टाइप डिस्कस करेंगे, तो जितने भी अभी डेटा टाइप, जैसे अभी मैंने आपको बताया लिस्ट और टपल, ये सभी डेटा टाइप्स नेक्स्ट लेक्चर में डिस्कस होंगे।